के बाद मरल आता है WD-40 का। ठीक है, हमने हाँ WD-40 ये हमने और इसके बाद मरल आता है कलर करने का। ये हमने कलर की बोतल उठाई और जो जगह गली हुई है हमें कौन से स्प्रे करना है। इससे क्या है कि ये कुछ अर्से तक आपकी जो गाड़ी रंग लगने की महसूस हो जाएगी। याद रहे कि आपने इसका कोई कोना नहीं छोड़ना। लें जी, ये मरल अभी पूरा हो गया, आप देख